जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं जी सारे भाई? ठीक ठाक हैं। लो जी प्यारे भाइयों, सफ़ेद आंखों में छतरी वाला जोड़ा शौक आपको करवाते हैं। 100% जोड़ा, हर तरह की इसकी गारंटी है। मैं शौक करवाता हूँ भाइयों को। जी ब्रदर चेक करें ज़रा, सफ़ेद आंखों में मादी पर चेक करें आप। आउट क्लास स्टैंडर्ड की कबूतरी है, अच्छे हड्डी जोड़ के हैं, हल्के कबूतर नहीं है, लो फ्लायर छतरी वाले हैं ये। जी ब्रदर ये नर की आंख का शौक करें पर देखिए, आउट क्लास स्टैंडर्ड का कबूतर है। जी ब्रदर शौक कर लें आप, चेक कर लें। जिस भाई की समझ में आए मेरे साथ रब्ता करें।